my angels, welcome back to my channel Girly Cares. Once again, a warm welcome to all and thank you so much for loving my video and supporting me. So आज आ चुकी हूँ फिर से और एक एपिसोड लेकर अनकट वेंजिला बात होगी दिल से दरवाजा पूरा खोल के. Been a long time मेरी कोई अनकट वेंजिला रिलीज नहीं हुई, कोई एपिसोड भी नहीं आई, but I am thinking के why not. So I am already start thinking कि वैसे ही time चला आया कि फिर से we are affected by the COVID. Yes, this is a horrible time for the all human beings around the world. फिर से वही problem जो 2020 में हम face कर चुके थे, फिर से हमको वही precautions, वही hygienations maintain करना पड़ रहा है क्योंकि this time COVID came in our life very rationally and it spreading like hell. So इस टाइम पे कुछ बात कोविड के लिए भी फिर से करना चाहिए. मेरी पहले जो अनकट वेंजिला का वीडियो था वो कोविड के ऊपर ही था, बट इट्स फॉर्चून अनफॉर्चून आई रियली डोंट नो क्या बताऊँ मैं. थर्ड एपिसोड ऑफ अनकट वेंजिला उससे ही रिलेटेड है, मगर थोड़ी हट के होगा क्योंकि दिस टाइम आई एम गोना टू टॉक अबाउट हाउ आई maintain my mental health during this COVID-19. Very necessary what I feel personally ke how we are control our mental health during this COVID situations, because it is mental health ka kya COVID jisko directly affect nahi kar sakta, magar indirectly COVID affect our mental health as well as our physical health too. Because due to those situations, I think okay, let's talk about the mental health. So where the mental health comes, so I start talking about my mental health, how I control my mental health during this COVID, during this lockdown. So let's talk about our mental health, which is as important as like our physical health. So without further ado, let's get into the video directly. I always keep in my mind जो फ्यू थिंग्स मैं हर वक्त करती रहती हूँ टू फ्रेशन अप माई मेंटल हेल्थ के कैसे भी करके इस लॉकडाउन और इस जो पेंडेमिक का सिचुएशन है सारा जगह पे सिर्फ खराब खबर ही मिल रही है, कोई अच्छी खबर तो आ नहीं रही है. तो तब मेंटल हेल्थ को अगर अच्छी रखनी है तो आई ऑलवेज ट्राई टू मेंटेन फ्यू थिंग्स एंड आई ऑलवेज मेंटेन सम रूटीन इन माई लाइफ. और जो चीज़ मैं करती हूँ आई स्टार्ट talking about this serially. First of all, I start to read more books because अभी बहुत time है, work from home करने के बाद भी time मिल जाती है, तो you need to read some books, whatever you just like. Second thing is meditations. I know it sound very creepy or it sound very, you know, कि क्या बोल रही है बंदी यार, meditations अरे कुछ खुद को कुछ दिखा रही है. No, I'm not showing off myself के meditation मत योगा वोगा सब कुछ करो. Like you need to meditate yourself, you keep yourself in a peaceful place where everything should be calm. You can even do it at the night time, जब सब लोग सो जाती है घर में, जब सारा जगह ठंड हो जाती है. ऐसे वैसे भी तो शहर पूरा ठंडी पड़ी है बिकॉज इट्स लॉकडाउन, कहीं पार्शियली लॉकडाउन है, कहीं पूरा पूरी लॉकडाउन है, एवरीथिंग वेरी पीस स्टॉप. तो उसके बावजूद भी मैं बोल रही हूँ कि रात में करो, जब सब कोई शांति बजाय रखे उधर उस टाइम पे यू जस्ट कीप योरसेल्फ इन अ वेरी साइलेंट पोजीशन, सॉरी यू जस्ट लॉक्ड अप इन अ रूम, इन योर पर्सनल रूम एंड जस्ट शट योर आईज डाउन एंड यू कैन प्ले अ सूदिंग वेरी नॉर्मल टोन म्यूजिक और एनी सॉन्ग यू suppose to like some kind of songs, or you just play a one song or one tune which supposed to call om, you take a yeah. Right, that is switch off your mobile, sometime it needs to switch off. Abhi to time mil rahi hai ki switch off karo. Yes, just switch it off your mobile and spend a quality time with your parents, with your wife, with your husband, with your babies, anyone. कोई disturbance नहीं है, करो ना एक घंटे के लिए शायद, एक घंटे के लिए करो, social media वीडिया सब छोड़ दो, सिर्फ switch off करके
अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो, जो अधूरी बात रह गया था बिजनेस के लिए वो सब बात करो, कुछ मजाक करो, खुद सब लोग मिल के खाओ, मिल के टीवी देखो, सब कुछ करो. जस्ट बी योर सेल्फ फ्री फ्रॉम योर गैजेट. नेक्स्ट थिंग्स आई ऑलवेज प्रिफर टू डू दैट इज टेक अ ब्रेक फ्रॉम रेगुलर शेड्यूल. रेगुलर शेड्यूल मीन्स सुबह उठकर रेडी हो जाओ, फिर ऑफिस भागो, ऑफिस से घर आओ, फिर डूइंग सम ऑफिस पेंडिंग ऑफिस वर्क, देन फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करते ना करते फिर से गेट इन टू पेपर फॉर द डिनर, देन गो टू द बेड, नेक्स्ट डे फिर से ऑफिस है. तो सब कुछ से ब्रेक मिल रही है, ट्राई टू इंजॉय दिस ब्रेक. आई है जस्ट टेक अ ब्रेक. टेक अ ब्रेक मीन्स ऑलरेडी वी आर इन अ ब्रेक, बट ये जो ब्रेक मिल रही है ना, नॉट कम्प्लीटली गुड थिंग जो हो रही है बाहर या कोविड के लिए जो ब्रेक मिल रही है, मगर कुछ तो हम इंजॉय भी कर सकते हैं ना. जो ब्रेक मिली है उस ब्रेक में आप उसको इंजॉय करना स्टार्ट करो. लाइक ब्रेक मिली है, घर से काम करना पड़ रहा है, घर से ही काम करेंगे, खुद का फैमिली का टेक केयर करेंगे. Instead of that, yes, we do think about the other side people who are really suffered by this break or office se problem ho rahi hai, bahut insano ka job gaya hai. I really sympathy to them. Even meri bus ka hoti to definitely I try to do something. Even lots of the people doing for this ke sabko sabki achhi ho, sab koi survive kar jaye, magar हम लोगों को जो ब्रेक मिली है उसको भी यूटिलाइज करना चाहिए. सो टेक अ ब्रेक. नॉर्मल लाइफ से हम लोगों को बाहर आना है. नॉर्मल जो हम लोग सब हर वक्त सोचते थे ऑफिस जाना है, फिर ये करना है, ये करना है, वी आर इन टाइट स्केड्यूल, उस स्केड्यूल से बाहर आना है, मेंटली को शांति देना है, बिकॉज ये हम लोगों के हाथों में ही है. वी कैन कीप आवर माइंड इन अ पीस जोन.